अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज का जो ये व्लॉग है हमारा ये तीसरा व्लॉग है। इससे पहले जो 2 व्लॉग आए हैं वो भी आप डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगी, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। तो आज हम लोग निकले हैं ऐसे ही वॉक करने के लिए। और कराची का मौसम, अगर आप लोग कराची में रहते हैं आपको पता होगा कि बहुत अच्छा हो रहा है, बारिशें हो रही हैं यहाँ पर आजकल। तो जब अभी बारिश हुई थी तो बारिश के बाद माहौल काफ़ी अच्छा हो गया था, तो हम लोग पार्क में वॉक करने के लिए आए हुए हैं। और अभी थोड़ी देर बाद हम अपने बकरे से मिलने के लिए जाएँगे, जिसको हमने घर में नहीं रखा हुआ, घर से बाहर रखा हुआ है कहीं टेंट में, क्योंकि वो घर में हम उसको सँभाल नहीं सकते, इसीलिए हमने उसको बाहर रखा हुआ है। तो मौसम बारिश होने के बाद काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया था और मिट्टी भी हल्की-हल्की गीली हुई थी और मौसम काफ़ी अच्छा हो गया था, गर्मी भी ख़त्म हो गई थी। तो हमने सोचा क्यों ना निकला जाए अभी वॉक करने के लिए। तो पार्क के साथ ही ये टेंट लगा हुआ है, यहाँ पर बहुत सारी गायें थी जो मस्जिद की होती हैं, जो इसमें लोग हिस्सा डालते हैं, ये वो वाली गायें सारी। और यहीं पर हमारा कहीं बकरे बंधा है, तो हमने सोचा क्यों ना हम आएँ, गाय वगैरह भी देखें कैसी हैं और कितनी हैं। हम लोग कभी ऐसे ही वॉक करने निकले तो सोचा यहाँ पर भी हम चक्कर लगा लें। और ये हम बकरे को देखने आए थे, हमारा बकरा अकेला खड़ा हुआ है। इसको हम घर में इसलिए भी नहीं रखते क्योंकि ये घर में अकेला चीखता है, तो इसीलिए हमने इसको यहाँ पे रखा हुआ है, सबके साथ रहता है तो सही रहता है। और अब हम उसका खाना लेकर यहाँ पे खड़े होकर इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि मेरा भाई बाद में आया था हमारे, तो वो उसको अब लेकर आ रहा था वहाँ टेंट में से निकाल कर। फिर हम उसको पार्क लेकर जाएँगे और फिर थोड़ी वॉक भी करेंगे और उसको खाना खिलाएँगे। तो जितनी देर भी ये हमारे साथ रहा, सिर्फ़ खा रहा था और कुछ नहीं कर रहा था। तो बस उसके बाद मेरा भाई इसको वापस छोड़कर आ गया था। तो आज का व्लॉग को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद है आपको हमारा ये छोटा-सा मिनी व्लॉग पसंद आया होगा। तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। खुदा हाफ़िज़।